वीडियो केवल आपकी जानकारी के लिए दिखाया जा रहा है। इसे किसी भी तरह की मेडिकल सलाह या चिकित्सा ना समझें। किसी भी आपातकालीन स्थिति में अपने डॉक्टर से संपर्क ज़रूर करें। अनक्ष हेल्थ में आज हम आपको कफ या खांसी के बारे में बता देंगे। तो फिर शुरू करते हैं। कफ यानी कि खांसी। खांसी हमारे शरीर की एक प्रतिक्रिया है। अगर कोई भी बाहरी चीज़ हमारी श्वसन प्रणाली यानी कि रेस्पिरेटरी सिस्टम में आती है तो शरीर उसे खांसी के ज़रिए बाहर निकालने की कोशिश करता है। बाहर की चीज़ फॉरेन बॉडी जैसे कि धुआं, मिट्टी या खाने पीने की कोई भी चीज़ का अंश। आप ऐसा समझिए कि खांसी एक चौकीदार है जो बाहर की चीज़ों को शरीर के अंदर आने से रोकती है। बाहर की चीज़ जो हमारा शरीर स्वीकार नहीं करना चाहता, ऐसी चीज़ों को वो खांसी के द्वारा बाहर निकालने की कोशिश करता है। खांसी दो प्रकार की होती है, एक सूखी खांसी और एक बलगम वाली खांसी। दोनों के कारण अलग अलग होते हैं। खांसी किन कारणों से हो सकती है? खांसी होने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि नाक में इन्फेक्शन, गले में इन्फेक्शन, फेफड़ों में इन्फेक्शन, ध्वनि यंत्र में इन्फेक्शन, कान में इन्फेक्शन या फिर किसी दवा के रिएक्शन की वजह से भी खांसी आ सकती है। 15 दिन से अगर कम खांसी है तो उसे हम एक्यूट कफ कहते हैं। 15 दिन से 8 हफ्तों तक अगर खांसी चलती है तो उसे सब एक्यूट कफ कहा जाता है। अगर 8 हफ्तों से ज़्यादा खांसी चल रही है तो उसे क्रोनिक कफ कहते हैं। अगर 15 दिन से ज़्यादा खांसी चल रही है तो डॉक्टर आपको विशेष जांच करने की सलाह दे सकते हैं। खांसी का कारण अगर हम शुरू में ही ढूंढ लें तो उसका इलाज जल्दी हो सकता है और जिससे खांसी लंबी नहीं चलेगी। खांसी के अलावा अगर और कोई भी लक्षण है तो उस पर भी ध्यान दें और अपने डॉक्टर को भी बताएं, जैसे ठंड लग के बुखार आना, सीने में दर्द होना, बलगम आना, बलगम में खून आना, सांस फूलना या और कोई असामान्य लक्षण। इन लक्षणों के साथ खांसी आने का समय भी डॉक्टर को ज़रूर बताएं कि सुबह ज़्यादा खांसी आती है, रात में आती है या दिन में आती है। डॉक्टर आपको देखकर और आपके लक्षण सुनकर ये डिसाइड करता है कि दवाई से ठीक हो जाएगा या दवाई के साथ साथ नाश की भी ज़रूरत है या आपको किसी विशेष जांच की ज़रूरत है या नहीं। दवा के साथ साथ ऐसा क्या करें जिससे कि खांसी कम हो? ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं, धूल मिट्टी और प्रदूषण से दूर रहें, भीड़ भाड़ वाले इलाके में बच्चों को लेकर ना जाएं, बीमारों से दूर रहें और गर्म पानी के गरारे करें। संक्षेप में हम आपको ये समझा सकते हैं कि खांसी को हल्के में ना लें। शुरुआत में ही खांसी का इलाज कराएं। अगर डॉक्टर नाश की सलाह दे रहा है तो उससे घबराएं नहीं, नाश ज़रूर दिलाएं। अगर सांस फूल रही है या सांस लेने में दिक्कत हो रही है या बलगम में खून आ रहा है तो इंतज़ार ना करें और तुरंत डॉक्टर को दिखाएं।